हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारी यट्यूब चनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको अताने वाले हैं कि पोको मुवाइल से डिलीट हुए एप को कैसे वापस लाएं कैसे रिकॉर करें 100% प्रूब के साथ तो गाइस अगर आप चनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है चले प्ले स्टोर को ओपन करते हैं ओपन करने के बाद गाइस आपको ऊपर की साइड यहां पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है अपने प्रोफाइल पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर manage apps and device वाला एक option मिलेगा इस option पर आपको click कर देना है देखे मैंने click कर दिया click करने के बाद यहां पर देखे update available का एक option है अगर यहां पर आप अपने app को update नहीं किये हैं तो अपने app को update कर सकते हैं CDL पर klick करके यहां से update कर सकते हैं और देखे वापस लाने के लिए यहां पर आपको manage का option मिलेगा इस manage आपये इस एक हम उप्सन पर क किलीक करना है तो यहां पर आपको तो चलिए install पे click करते हैं फिर आपको नीचे not installed का एक option मिलेगा इस option पे click कर देना है जैसे click करेंगे कुछ second तक wait करेंगे तो यहाँ पर जितने भी ऐप आपने delete कर दिये रहेंगे सब यहाँ पर मिल जाएंगे जो भी play store का आप रहेगा सब यहाँ पर मिल जाएगा आप से हटाना चाते हैं तो यहाँ पर mark लगाएंगे देखिए इस परकार का mark लगाएंगे तो यह mark लग जाएगा फिर आप अगर delete पे click कर देंगे यहाँ पर cut पे click कर देंगे तो आपके यहाँ से हट जाएगा अगर आप सभी को एक बार में install करना चाते हैं तो सभी पर mark लग यह दो को आप इंस्टोल कर सकते हैं घलती से अगर आपको नहीं पता कौँ अप्ग हम ने इंस्टोल किया था और वो dieलीट हो गया है तो यहां से आप चेक चर सकते हैं फिर आप इंस्टोल करने के लिए याप पे क्लिग करेंगे देखें यहाँ पर आ जाएगा फिर आप इंस्टोल पर किलिक करके आप को इंस्टोल कर सकते हैं कोई भी प्रॉलम नहीं आगा काफी आसान है गाइस अगर यहाँ प्लेश्टोर का आप नहीं रहेगा तो फिर आप आपको याद करना पड़ेगा यहाँ पर कर आएगा तो यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने जो हमारे फोन से डिलीट हो चुका था यहाँ पर इंस्टोल कर रहा हूँ काफी आसान है आप भी कर सकते हैं तो उम्मिद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आयोगी तो फिलीज यहाँ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए